أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما محبت شوق اور ذوق کے ساتھ مصطفیٰ جان رحمت گنبد خضرہ کے مکین جناب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں درود پاک کا نذرانہ پیش فرمائیں۔ الصلاۃ والسلام علیک یا سید یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا سید یا حبیب اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا شفیع المذنبین وعلی آلک و اصحابک یا خاتم النبیین۔ الحمدللہ اس وقت ہم رتی کسی ڈیم پر موجود ہیں اور میں تہ دل سے مشکور ہوں فیاض صاحب کا، غلام فرید صاحب کا اور عمران بھائی کا کہ جن کی وساطت سے یہاں آج آنا ہوا اور انہوں نے اپنے گھر پہ خوبصورت کھانے کی دعوت پہ ہمیں یاد کیا۔ یوں تو کھانا ہر بندہ اپنے گھر سے کھاتا ہے لیکن یہ ایک مل بیٹھنے کا بہانہ تھا اور بالخصوص فیاض بھائی نے بڑی محبت کے ساتھ، آج یہ جو احباب بیٹھے ان میں سے کئی دوست ایسے کہ الحمدللہ ہم لوگ اللہ کے فضل سے اور مصطفیٰ جان رحمت کی نظر کرم کے طفیل ابھی جو گزرا رمضان شریف ہے 2023 میں، الحمدللہ مکہ شریف مدینہ شریف ہم اکٹھے تھے، عمرہ شریف کی سعادت اللہ تعالیٰ نے ہمیں نصیب فرمائی۔ اللہ تعالیٰ ہر مسلمان کو بار بار روضہ رسول اور اپنے گھر کی باد اب حاضی نصیب فرمائے۔ تو اسی سلسلے کی ایک یہ کڑی ہے، فیاض بھائی کا ہمارا سفر اکٹھا رہا اور الحمدللہ انہوں نے اسی نسبت کو سامنے رکھتے ہوئے ان احباب کو دعوت دی کہ آج پھر ایک دفعہ ہم اکٹھے ہوں اور یاد مدینہ بھی اس کو تازہ کیا جائے۔ اللہ تعالیٰ یہ نسبتیں اور یہ محبتیں قائم و دائم فرمائے۔ غلام فرید صاحب اور فیاض صاحب اور ان کے رفقا بھائی دوست یہاں موجود ہیں، تو چونکہ ہماری نسبت چونکہ حضور کی نعت کے صدقے ان سے واسطہ ہے، ایک تعلق ہے اور اسی صدقے سے یہ پیار کرتے ہیں، تو یہاں آنا ہوا، بڑی محبتوں سے انہوں نے نوازا۔ آج جمعہ بھی تھا اور جمعہ کی نماز کی ادائیگی کے بعد بہت خوبصورت کھانا ہم نے، الحمدللہ لذیذ کھانے کا اہتمام تھا، خوبصورت دسترخوان۔ اللہ تعالیٰ ان کے رزق میں، مال میں، جان میں، عزت میں، آبرو میں، صحت میں عافیت اور برکتیں عطا فرمائے۔ تو ایک دو کلام جو ہیں یاد مدینہ کے حوالے سے انشاءاللہ میں کوشش کروں گا پڑھنے کی۔ بہت خوبصورت ماحول ہے اور بہت خوبصورت فضا ہے، ہوا چل رہی ہے ماشاءاللہ ٹھنڈی ٹھنڈی، اور رتی کسی ڈیم پہ ہم یہاں موجود ہیں۔ تو سب احباب سے گزارش ہے ایک دفعہ حضور کی بارگاہ میں درود شریف، میں حضور کی بارگاہ میں کچھ ایک دو کلام نعتیہ یاد مدینہ کے حوالے سے پیش کرتا ہوں۔ صلی اللہ علیہ یا یا رسول اللہ، وسلم علیک یا حبیب اللہ، جسے دیکھنی ہو جنت وہ نبی کے در سے گزرے، جسے دیکھنی ہو جنت وہ نبی کے در سے گزرے، وہ جدر جدر سے گزرے یہ ادھر ادھر سے گزرے۔ میں یقین سے کہوں گا ہوئی مجھ کو دید ان کی، میں یقین سے کہوں گا
हुई हुई मुझको दीद उनकी, कभी कभी उनका सब्ज गुंबद जो जो मेरी मेरी नजर से गुजरे, कभी उनका सब्ज गुंबद जो मेरी नजर से गुजरे, फकत उनका ही वसीला जो हमेशा काम आया, फकत तेरा एक वसीला जो हमेशा काम बड़े इनकलाब आए वो तमाम सर से गुजरे, मैं मरूं तो मेरे लब पर हो रियाज जिक्र उनका, मैं मरूं तो मेरे लब पर हो रियाज जिक्र उनका, यही एक दुआ है या रब ये दरे असर से गुजरे। मोहब्बत से पढ़े सल्लल्लाहु अलैहि रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह, दरे अक़दस पे हाले दिल सुनाना याद आता है, मदीना याद आता है, दरे अक़दस पे हाले दिल सुनाना याद आता है, सबने कहना है, सबने कहना, मदीना याद आता है, दरे अक़दस पे हाले दिल सुनाना याद मदीना याद आता है, मदीना याद आता, दरे अक़दस पे हाले दिल सुनाना आता है, मदीने में जो गुजरा वो जमाना याद आता है, मदीना याद आता है, मदीने में जो गुजरा वो जमाना याद आता है, मदीना याद आता है, अदब से
के उस गुंबद खज़रा के साए में अदब से बैठ कर उस गुंबद खज़रा के साए नबी की याद में आंसू बहाना याद आता है मदीना याद आता अदब से बैठ कर उस गुंबद खज़रा के साए में नबी की याद में महफिल सजाना याद आता है मदीना याद आता है और देखें रसूलुल्लाह के दरबार में उनकी मोहब्बत में रसूलुल्लाह के दरबार में उनकी मोहब्बत में तेरा रोज़ो शब का आना जाना ये तेरा रोज़ो शब का आना जाना याद आता है मदीना याद आता उवैसे कर्ण बोले माई इजाजत दीजिए मुझको उवैसे कर्ण बोले माई इजाजत दीजिए जुदाई में तड़पता हूँ मदीना याद आता है जुदाई में तड़पता हूँ मदीना याद आता और मिजारे फातिमा पे करबला वालों की याद आई मिजारे फातिमा पे करबला वालों की याद आई मदीने वाले आका घराना याद आता है मदीने वाले आका घराना याद आता है वल्ला मदीना याद आता है नबी के जिक्र
शेर की महफिल में आते ही मुझे मोहसिन नबी के जिक्र की महफिल में आते ही मुझे मोहसिन मदीना याद आता है मदीना याद आता है मदीने में जो गुजरा वो जमाना याद आता है मदीना याद आता है मुस्तफा जाने रहमत पेला हो सलाम शमाए बज़्मे हिदायत पे लाखों सलाम जिस सुहानी घड़ी चमका तैबा का चांद जिस सुहानी घड़ी चमका तैबा का चांद उस दिल अफरोज साथ पे लाखों सलाम हम गरीबों के आका पे बेहद दुरूद हम गरीबों के आका पे बेहद दुरूद हम फकीरों की सरवर पे लाखों सलाम मुझसे खिदमत के कुदसी कहे हाँ रजा मुस्तफा जाने रहमत पे लाखों सलाम शमाए बज़्मे हिदायत पे लाखों सलाम या नबी सलाम अलैका या रसूल सलाम अलैका या हबीब सलाम अलैका सलावातुल्लाह अलैका वास्ता आले अबाका वास्ता खैरुन निसाका और शहीद करबला का गम न हो रोजे जजा का या नबी सलाम का या रसूल सलाम अलैका या हबीब सलाम अलैका सलावातुल्लाह अलैका दस्त बस्ता है खड़े ये हाजिर गुलाम पेश करते हैं गुलामाना सलाम या इलाही सदकाए आले रसूल या रसूल अल्लाह सदकाए जहरा बतूल ये सलाम आज जाना हो आमीन अल्लाहुम्मा सल्ली अला सैयदना व मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि व सहाबी सैयदना व मौलाना मुहम्मद व बारिक व सल्लम सल्ले अलैहि या बारी ताला इस मुकद्दस दिन जुमातुल मुबारक का यह दिन है
और या अल्लाह पाक इस मुबारक दिन के सदके हम सब की हाजिरी को अपनी बारगाह में शर्फ़ कबूलियत अता फरमा, और हुजूर नबी करीम रऊफुर रहीम जनाब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में उस गुनाहगार ने, मेरे बुज़ुर्गों भाइयों दोस्तों ने जिस शौक़ और मोहब्बत के साथ दुरूद सलाम का नजराना पेश किया, गजरे पेश किए हुजूर की बारगाह में, नाज शरीफ या अल्लाह पाक जिस गुनाहगार ने पेश की, इन्होंने समात की, मेरे साथ शामिल रहे, या अल्लाह पाक इस सही को भी अपनी बारगाह में शर्फ कबूलियत अता फरमा, और इन मुबारक घड़ियों के सदक़े अल्लाह पाक तू हमसे राज़ी हो जा। या अल्लाह पाक इस खूबसूरत महफिल का सदका, या अल्लाह पाक हमारे जितने भी देश अकरबा इस दुनिया फ़ानी से ख़ानदान में सन्नन्याल दयाल छोटे बड़े ईमान की हालत में कलमा गोसी व लकीदा इस दुनिया से चले गए, अल्लाह पाक तमाम की अरवाह को इसका सवाब हुजूर के नालैन के सदके पेश करने कबूल व मंजूर फरमा। या अल्लाह पाक जिस मकाम पर हम खड़े हैं, जिस इलाके में हम खड़े हैं, फ़याज़ भाई की वसादत से यहाँ आना हुआ, या अल्लाह पाक इनके रिज़्क में, माल में, जान में, इज़्ज़त में और बरकतें अता फरमा। इन्होंने इज़्ज़तों से नवाजा, इज़्ज़त वाले हैं, इनको और इज़्ज़तों से हमकिनार फरमा। या अल्लाह पाक हाज़रीन महफिल के तमाम के नेक मकासद को अपनी बारगाह में शर्फ़ कबूलियत अता फरमा। या अल्लाह पाक जिस मकाम पर हम खड़े हैं, रिज़्क हलाल का ये एक ज़रिया है, हमारे फ़याज़ साहब, हमारे हाजी ग़ुलाम फरीद साहब, अल्लाह पाक इसमें बरकतें अता फरमा। या अल्लाह पाक खैर और करम वाला, फ़जल वाला मामला फरमा। इमरान भाई, अल्लाह पाक इन पर भी अपना करम और फजल फरमा। जितने भी अहबाब हैं, अल्लाह पाक ये इसी तरह काफ़िला जैसे आज यहाँ बैठे हैं, ये कश्ती एक दफ़ा फिर मदीना शरीफ के मुसाफिर बने। अल्लाह पाक हरमैन शरीफ हैं इनकी बाद अब हाजी नसीब फरमा। या अल्लाह पाक अपने और अपने महबूब और अपने आल औलाद और हजूर के असहाब के ग़ुलामों में हमारा शुमार फरमा। सही अल्लाह सही मानों में अपनी ग़ुलामी नसीब फरमा, अपने महबूब की अल्लाह पाक ग़ुलामी नसीब फरमा। या रसूल अल्लाह उन्ज़ुर हालना, या हबीब अल्लाह इस्मा क़ालना, इन्ना फ़ी बख़्र हम मिन मुग़रक़ुन, खुज़ यदी साहिलना इश्काला, व सल्लल्लाहु तआला अला हबीबि खैरि ख़ल्क़िही व ज़ीनति फ़र्शिही। आमीन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन।